लघुचाप परिणत होती बंगोपसागर सृष्ट घूर्णिबलय यार प्रभाव में उत्तर उपकूल ओडिशा समेत दक्षिण ओडिशार गोटे दुईटी स्थान में सामान्य मध्यम धरण वर्षा होवार संभावना रही। विशेषकर मालकानगिरी, कोरापुट, रायगड़ा, कंधमाल, गंजाम, गजपति, नवरंगपुर, बालेश्वर, भद्रक जिले में वर्षा हो। सेपटे दीपावली पर्यंत राज्य में कोहलिया पाग। उपांतर उपकूल सबुठी आकाश मेघुआ रहा सहित उत्तरा पवन बहिब। विशेषकर समुद्र स्थलभाग आड़क पवन बहुथिबारु राज्य में शीत पड़ा आरंभ होइछि। रातिर अवधि बढ़िबा सहित अधिकांश जिले में तापमात्रा कमिबा आरंभ होइछि। उपकूल जिला अपेक्षा आभ्यंतरीण ओडिशा रे 1 ରୁ 2 डिग्री तापमात्रा कमिथिबा आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षरु मध्य कुहा जायछि।